दोस्तों ये वन प्लस 7 मोबाइल है, 6128 में है, बिल्कुल ब्रांड न्यू कंडीशन में है और इसका सिर्फ बैक ग्लास क्रैक है, बाकी सील्ड बैक फ़ोन है। फिंगर वर्किंग ऑन डिस्प्ले फिंगर वर्किंग है और सब कुछ चालू है, सब ऑल ओरिजिनल और वर्किंग है। और इसकी ऐसी ही अच्छी वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर करें और अच्छी अच्छी वीडियोस आपके लिए मैं लाता रहूँगा। ओके।